والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وعن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، أخرجه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول، أو أتى امرأته حائضا أو أتى امرأته في دبرها، فقد برئ مما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، أخرجه أبو داود. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أناس عن الكهان فقال: ليسوا بشيء. فقالوا: إنهم يحدثون أحيانا بشيء فيكون حقا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تلك الكلمة من الحق يخطفها الجني فيقرها، أي يلقيها في أذن وليه فيخلطون معها 100 كذبة. متفق عليه. محترم भाइयों, غیب کا علم ان امور میں سے ہے جنہیں اللہ رب العالمین نے اپنے لیے خاص رکھا ہے, اور اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ خبر دی ہے کہ غیب کا علم اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی کو نہیں ہے, چاہے کوئی مقرب فرشتہ ہو یا کوئی نبی مرسل ہو, کسی کو اللہ کے علاوہ غیب کا علم نہیں ہے. لہذا اگر کوئی شخص, اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ علم غیب جانتا ہے, تو وہ کاہن ہے, کاذب ہے, جھوٹ بولتا ہے. اگرچہ اس کی بات کبھی کبھار سچ ہو جایا کرے, لیکن وہ حقیقت میں جھوٹا ہے, کاہن ہے, مکار ہے. اللہ کے علاوہ کوئی بھی غیب نہیں جانتا. اور کسی مسلمان کے لیے, کسی شخص کے لیے ان سے کوئی چیز دریافت کرنا یا ان کے پاس جانا جائز نہیں ہے. اور جو بھی علم غیب کا دعویٰ کرے یا یہ عقیدہ رکھے کہ کوئی مخلوق غیب کا علم رکھتی ہے, کسی مخلوق کے پاس غیب کا علم ہے, کوئی غیب کا علم جانتا ہے مخلوق میں سے, تو وہ کافر ہے. کیونکہ ایسا عقیدہ رکھنے والا, ایسا اعتقاد رکھنے والا قرآن اور سنت کا انکاری ہوتا ہے, قرآن و سنت کا جھٹلانے والا ہوتا ہے. میرے بھائیوں, آج کے اس درس میں آئیے ہم جانتے ہیں کہ کاہنوں, نجومیوں اور عرافین کے پاس جانا حرام ہے. ان سے کوئی بات ہم جا کر کے نہیں پوچھ سکتے. ان سے جا کر کے پوچھنا تو دور کی بات, ان کے پاس جانا تک حرام ہے. میں نے آپ کے سامنے جو آیت پیش کی ہے وہ سورہ نمل کی آیت نمبر 65 ہے. اللہ رب العالمین نے اس میں صاف طور پر اعلان کر دیا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہلوا دیا ہے کہ زمین اور آسمان کے اندر اللہ کے علاوہ کوئی بھی غیب کا جاننے والا نہیں ہے. غیب کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے. میرے بھائیوں, اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں: قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. اللہ رب العالمین کے علاوہ زمین و آسمان کے اندر کوئی بھی غیب جاننے والا نہیں ہے. اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے, اس کی تصدیق کرنے والا بھی کافر ہے, اور جو دعویٰ کرے وہ تو کافر ہے ہی.
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज अजवाज से मरवी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मन अता अर्राफन फसअलहु अन शैइन लम तुक्बल लहु सलातुन 40 लैला। जो अर्राफ के पास आए, जो गैब के बारे में बोलने वाले और गैब का दावा करने के पास आए और उनसे कोई सवाल करे, कोई चीज दरियाफ्त करे, लम तुक्बल लहु सलातुन 40 लैला, और 40 लैला यानी 40 रातों तक उसकी नमाजें कबूल नहीं होती हैं। इतनी बड़ी वईद इस बारे में आई है कि कोई किसी काहिन के पास, किसी नजूमी के पास, किसी इल्म गैब का दावा करने के वाले के पास जाए और उससे कुछ पूछे, जो मेरे भाइयों किसी अर्राफ के पास मुस्तकबिल के या माजी के गायब उमूर के बारे में जो अपने जबान को खोलता हो, अपने आप को इन चीजों के जानने वाला शुमार करता हो, इन चीजों का के जानने का दावा ऐसा कोई करता है, उसके पास कोई जाएगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, कि जो अर्राफ के पास जाएगा उससे सवाल करे तो उसकी 40 रातों तक नमाज कबूल नहीं होगी। एक और रिवायत है, हैते अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, उसके रावी हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अता काहिनन फसद्दकहु बिमा यकूल, जो किसी काहिन के पास जाए और जो वो कह रहा है उसकी तस्दीक करे, या कोई शख्स अपनी बीवी के पास हालत हैज में जाए, सोहबत अख्तियार करे इस हालत में, या ऐसी जगह से सोहबत करे जहां से सोहबत करना हराम है, तो ऐसा शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से बरी हो जाता है, खारिज हो जाता है, निकल जाता है। अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह ने मिश्कात के अंदर इसे सही करार दिया है और कहा है कि इसकी सनद जो है, इसके इसनाद जो है सही है। तो इस हदीस में हमने जाना कि अगर कोई काहिन के पास जाता है और उसकी तस्दीक करता है तो गोया वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। और पहले हदीस में हमने जाना कि जो जाए सवाल करे तो ऐसे शख्स की 40 रातों तक नमाज कबूल नहीं होती है। मामला बहुत खतरनाक है। अगर हम गए और उनसे सवाल कर लिए, हमने तस्दीक नहीं की, तो भी 40 रात तक हमारी जो है नमाज कबूल नहीं होती है। यह पर यह भी जो है बहुत बड़ी वईद है। और अगर हम सवाल करके तस्दीक कर लें तब तो हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से खारिज हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम लोगों को इन अमाल से महफूज रखे। मेरे भाइयों, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी एक मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत है, कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ लोग आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काहिनों के बारे में उन्होंने सवाल किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लैसो विषय, वो जो है कुछ भी नहीं है, उनकी कोई हैसियत नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह बात सुन करके सहाबे किराम ने कहा, सवाल करने वालों ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हमें कुछ चीजें बताते हैं कभी कभार तो वो दुरुस्त हो जाया करती हैं, वो चीजें सही हो जाया करती हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, तिलकल कलिमतु मिनल हक, ये वो हक कलिमा होता है जिसको जिन्नी शैतान जो है चुराता है, फिर वो अपने दोस्त के कान में या अपने जो है जो उससे दोस्ती करने वाला, उसकी पूजा करने वाला, तो उसके कान में ला करके डालता है, और उस एक सच के साथ वो लोग 100-100 झूठ मिला करके लोगों में आम करते हैं, और जब वो थोड़ी सी बात सही हो जाती है तो लोग उसकी तस्दीक करने लगते हैं। ये वही एक हक कलमा है जो आसमान से शैतानों ने चुराया है। हम एक सच को देखते हैं लेकिन हजारों जो झूठ उसके साथ होती हैं उसकी तरफ ध्यान नहीं देते। यकीनन हम बहुत भोले भाले हैं। मेरे भाइयों, हमें कुरान और सुन्नत की जो तालीमात हैं उन पर अमल करना चाहिए।
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि गैब कोई नहीं जानता है मेरे अलावा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा गैब कोई नहीं जानता है। तो हमारा यह अकीदा होना चाहिए कि अल्लाह के अलावा कोई भी हो नहीं जानता, चाहे नबी मुरसल हो या मलके मुकर्रब हो, कोई भी गैब की बात नहीं जानता है। और मेरे भाइयों, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है उस पर हमारा ईमान होना चाहिए कि अगर कोई अर्राफ के पास जाता है, गैब की बातों के दावेदार के पास अगर कोई जाता है, उसे कुछ सवाल करता है, तो उसकी 40 रातों तक नमाजें कबूल नहीं होती हैं। तो ये हमें जानना चाहिए, और हमें ये जानना चाहिए कि अगर कोई जा करके काहिन के पास सवाल करे, उसके बात की तस्दीक कर दे, उसकी बात को सच मान ले, तो वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से खारिज हो जाता है वो। एक तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कुछ भी नहीं है तो कुछ भी नहीं है। हमारा ईमान इन चीजों पर होना चाहिए। अब हम ये ना कहें कि कभी कभार वो कहते हैं वो बात सही हो जाती है, तो हमने देखे कि उनकी एक बात सही होती है, हजारों बातें गलत होती हैं, और वो जो एक हक बात जो है, जो सच बात होती है, वो आसमान से चुराई हुई बात होती है। वो आसमान से शैतान चुराता है और अपनी इबाद करने वाले को वो जो है उसके कान में डालता है, उसके साथ वो 100 झूठ मल मिला करके जो है लोगों के सामने पेश करता है। मेरे भाइयों, तो आज के इस दर्स में हमें जो मालूम हुआ वो ये है कि कोहान और अर्राफीन जो इल्म गैब का दावा करते हैं, जो माजी और मुस्तकबिल के उमूर की मारिफत का दावा करते हैं, उनके पास जाना हराम है। काहिन और अर्राफ कभी कभार हो सकता है उनकी बात सही हो जाए, लेकिन इससे हमें धोखा खाने की जरूरत नहीं है। हम ये देखें कि वो उस एक हक कलमे के साथ कितने झूठ मिलाकर के लोगों के सामने पेश करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो कुछ भी नहीं है तो वो कुछ भी नहीं है, हमें उनकी तस्दीक किसी माने में नहीं करनी है। अगरचे उनकी बात सही हो जाए, हमें उनकी तस्दीक नहीं करनी है। अगर हम तस्दीक करते हैं तो हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से अलग हो जाते हैं। मेरे भाइयों, कहानत के अंदर ही, तंजीम के अंदर ही, कहानत और इल्मे नुजूम के अंदर ही, इनके जरिए से जो गैब का दावा करते हैं, इसी माने में हथेलियों का पढ़ना, प्याले का पढ़ना और अबराज वगैरह का देखना भी दाखिल है। बहुत सारे भाई इसे खेल जो है समझते हैं, इसे एक जो है गेम समझते हैं। ये गेम नहीं है मेरे भाइयों, ये भी कहानत और तंजीम में दाखिल है। इल्मे गैब के दावा में ये भी दाखिल है कि हथेली पढ़ाई जाए या प्याला पढ़ाया जाए और उससे अपना नसीब जो है मालूम किया जाए। हथेली दिखा करके शादी कहाँ होगी, किससे होगी, क्या होगी, भविष्यवाणी मालूम की जाए, ये सब चीजें जो है इल्मे गैब के दावे में जो है दाखिल हैं, और इन सब से हमें बचना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दीन की सही समझ अता फरमाए, और हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारें। हम ये अकीदा रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा गैब का इल्म किसी को नहीं है, चाहे वो मलके मुकर्रब हो या नबी मुरसल हो या कोई भी हो, कोई भी गैब का इल्म नहीं रखता अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा। और हम यकीदा रखें कि अगर कोई शख्स अर्राफ के पास मुस्तकबिल और गैब के मारिफत का दावा जो करते हैं उनके पास जाता है, उनके तस्दीक करता है, तो वो दार इस्लाम से खारिज हो जाता है। हमारा ये अकीदा होना चाहिए कि जो जा करके उनसे सवाल करें, उसकी 40 रात तक नमाज कबूल नहीं होती है। और हमारा ये अकीदा होना चाहिए कि ये जो कहानत करते हैं, तंजीम और अर्राफ नजूमी और अर्राफ जो होते हैं, जो गैब के मारिफत का दावा करते हैं, तो ऐसे लोग कुछ भी नहीं है, उनकी कोई हैसियत नहीं है। हमारा यह अकीदा होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दीन की कुरान और सुन्नत के सही फहम अता फरमाए, और हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नेक बंदों में शामिल करे। अल्लाह ताला हमारे अकीदे को दुरुस्त करे। अकूल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़न्बिन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। वस्सलामु अलैकुम
ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك و